जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स मेरे से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सीआरपीएफ में एचसीएम की टाइपिंग टेस्ट कैसे क्वालिफाई करें। तो आज मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ कि टाइपिंग टेस्ट में क्या करें और क्या ना करें। आप सभी को पता होगा कि सीआरपीएफ में 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में रिक्वायरमेंट है। इसके लिए आपको 5% मिस्टेक माफ़ की जाएगी। तो आपको करना ये होगा कि आप अपनी स्पीड पे ध्यान ना देके आप अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान दें, ज़्यादा स्पीड के चक्कर में ना रहें। अगर आप 350 वर्ड 10 मिनट में टाइप कर रहे हैं और मिस्टेक आपकी 10 या 12 रहेंगे तो आप इजीली क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर आप 400 वर्ड टाइप करते हो और मिस्टेक आप 20-25 कर देते हो तो उसका कोई तुक नहीं रहेगा, उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप उससे क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। तो इसमें एक्यूरेसी पे ज़्यादा ध्यान दें, ज़्यादा स्पीड के चक्कर में ना पड़ें। आई होप कि आप सभी को समझ में आया होगा और आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप सभी को ये जानना है कि टाइपिंग कीबोर्ड पे कैसे करें तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आई होप कि आपको अच्छी लगेगी। जय हिंद, जय भारत।